किसी गांव में टोनी नाम की एक चिड़िया रहती थी जो अपना गुजारा करने के लिए मूंगफली बेचा करती थी। मूंगफली ले लो, ताजी ताजी मीठी मीठी मूंगफली ले लो। मूंगफली आ गई, मूंगफली। उसी जंगल में एक छोटा सा गांव था जिसमें बहुत ही गरीब पंछियां रहती थी। उस गांव के सारे पंछी टोनी की मूंगफली खाने के लिए भीड़ लगा देते थे। अरे टोनी बहन, तुम आ गई, ये लो पैसे और मुझे मूंगफली दो। मुझे भी दो, मुझे भी। ये क्या, सबसे पहले तो मैं आई थी, मुझे दो। अरे बाबा, मैं सबको देती हूँ, ठहर तो जाओ। अरे वाह, आज भी कमाई खूब हुई। अगर अल्लाह का ऐसा करम रहा तो मैं मुझे कभी खाने की तंगी नहीं होगी। और उसी जंगल में एक कालू कौवा भी रहता था जो बहुत ही खड़ूस और बदतमीज था और उससे कोई भी मूंगफली लेना पसंद नहीं करता था। कालू चाचा, मेरे पास सिर्फ 1 रुपए है, मुझे मूंगफली देना। अरे जा जा, 1 रुपए की मूंगफली कौन देता है। जाओ, मेरे पास खत्म हो गई है, नहीं है मूंगफली। चाचा, आपकी टोकरी में मूंगफली तो दिख रही है। अरे जाता है कि नहीं, बड़ा आया 1 रुपए की मूंगफली लेने वाला। कालू की मूंगफली तो बहुत अच्छी थी लेकिन उसका व्यवहार किसी के साथ भी अच्छा नहीं था। यही हाल रहा तो मैं कंगाल हो जाऊंगा, मेरे पास खाने के लिए भी कुछ नहीं होगा। मेरी मूंगफली नहीं बिक रही, लगता है मुझसे पहले कोई और जंगल में आकर सब पंछियों को मूंगफली बेचकर चला जाता है। इसका पता कल मैं लगाऊंगा कि कौन ऐसा कर रहा है। और अगले दिन टोनी चिड़िया फिर से गांव में मूंगफली बेचने के लिए आई। मूंगफली ले लो, मूंगफली ले लो, कच्ची कच्ची ताजी ताजी मूंगफली ले लो। अरे टोनी बहन, पहले मुझे देना। नहीं नहीं, पहले मुझे देना, मैं आया था। मैं भी पहले आई थी। अरे बाबा, रुक तो जाओ, सबको देती हूँ। टोनी ने एक एक करके सबको मूंगफली बेची और ये कालू कौवा देखता रहा और कहता रहा, मूंगफली ले लो, मूंगफली ले लो। लेकिन कोई भी पंछी उसकी बात ना सुन सका और ना ही सुना कि कालू कौवा कितनी देर से चिल्ला रहा है। कालू कौवे ने जब अपने सामने ये सब देखा तो वह हैरान का हैरान रह गया। और तेरी, मैं कहूँ कि क्यों मेरी मूंगफली नहीं बिक रही। ये टोनी की बच्ची ने मेरे सारे ग्राहक अपनी तरफ कर लिए हैं। मैं अभी इसका काम करता हूँ। कौवा सारी रात जागता रहा और उसने मूंगफली के अंदर सारे पत्थर भर दिए। कालू कौवा टोकरी लेकर जा रहा था कि वो दो पंछियों से टकराकर घबरा गया और गलती से उनकी टोकरी लेकर चला गया। जब रात को टोनी चिड़िया सो रही थी तो कालू कौवा चुपके से आया और उसने मूंगफली की टोकरी को तब्दील कर दिया। अब टोनी, तुम्हें बताता हूँ कालू कौवे से पंगा लेने का अंजाम। अगले दिन टोनी चिड़िया मूंगफली बेचने आए। मूंगफली ले लो, मीठी मूंगफली ले लो। ये सुनकर सारे पंछी जमा हो गए और साथ में बैठा कालू कौवा टोनी चिड़िया पर हंस रहा था। टोनी चिड़िया, अब पता चलेगा तुम्हें। अरे टोनी बहन, आज तो तुम्हारी मूंगफली बहुत भारी लग रही है। हाँ हाँ, मेरी मूंगफली भी बहुत भारी है। मेरी भी। हाँ भैया, आज मैं अच्छे दाने वाली मूंगफली लाई हूँ। साथ में बैठा कालू कौवा बोलता है, हाँ हाँ, जो मूंगफली तुमने ली है इसमें कंकर है, कंकर। ये ज्यादा पैसे कमाने के चक्कर में तुम सबको लूट रही है। रात मैंने देखा था ये मूंगफली के अंदर कंकर भर रही थी। ये तुम लोगों को कंकर वाली मूंगफली खिला के मारना चाहती है। यकीन ना आए तो तोड़ के देख लो। हाय टोनी बहन, हम तुम पे विश्वास करते थे और तुम हमें कंकर वाली मूंगफली खिला के मारना चाहती हो। तुमसे तो ये उम्मीद नहीं थी टोनी बहन। शुक्र है कि कालू कौवा वक्त पे आके हमें सब बता गया, वरना हमें तो तुम्हारी चाल कभी समझ ना आती। नहीं नहीं, मैं ऐसा क्यों करूंगी। मेरी बात का विश्वास करो, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। मैं तुम लोग को क्यों मारना चाहूंगी। बस बस टोनी, अपनी मीठी बातों में सबको फंसाना बंद करो। यकीन नहीं आ रहा तो मूंगफली तोड़ कर देख लो। जब सारे पंछी मूंगफली को तोड़ते हैं तो वो सब हैरान के हैरान रह जाते हैं। अरे टोनी बहन, हमें माफ कर दो, हमने कालू कौवे की बात पे यकीन किया और तुम्हें गलत समझा और तुमने हम पे इतना बड़ा एहसान किया कि इतना मूंगफली में सोना भर के हमें दे दिया। और कालू कौवे, निकल यहाँ से, दोबारा यहाँ नजर आए तो तुम्हारी खैर भी नहीं। और कालू कौवा घबरा कर वहां से भाग जाता है।
सब पंछी टोनी से माफी मांगते हैं और गांव के सारे पंछी खुशी खुशी टोनी के साथ रहने लग जाते हैं। अरे टोनी बहन, आप क्यों परेशान नजर आ रही हो? सब वीडियो तो देखते हैं लेकिन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कोई नहीं करता।